दिनांक तीस आठ दोन हजार चोवीस रोजी मालेगाव येथे बुणकर भवनाचे धुळे मालेगाव येथील खासदारताई श्रीमती डॉक्टर शोभाताई बच्चाव यांच्या हस्ते भूमिपूजन करून उद्घाटन करण्यात आलं सदरचा कार्यक्रम मोमीन कॉन्फरन्सच्या वतीने घेण्यात आला आहे सदरच्या कार्यक्रमास मालेगाव तालुका काँग्रेस अध्यक्ष एजाज बेग तसेच एम आय एमचे आमदार मुफ्ती इस्माईल मालेगाव येथील माजी आमदार आसिफ शेखर रशीद व माजी महापौर अब्दुल मलिक यांचे वडील युनुस इसा तसेच इतर मान्यवर उपस्थित होते मालेगाव येथे सदर बुणकर भवन नाशिक जिल्ह्याचे पालकमंत्री दादा भुसे यांनी सदर बुणकर भवनास निधी उपलब्ध करून दिल्याचं सांगितलंय मालेगाव तालुका काँग्रेस अध्यक्ष एजाज बेग यांच्या प्रयत्नातून सदर बुणकर भवनाचं काम मंजूर झालंय तसेच एकमेकांच्या आपसी वादात मालेगावचा विकास झालेला नाही यापुढे आम्ही तुम्ही सर्व मिळून मालेगाव शहराचा विकास कोणत्या प्रकारे करता येईल याकडे अधिक लक्ष देऊन काम केलं जाईल असं त्यांनी मालेगावकरांना संबोधित करीत असताना सांगितलंय सदर

मुझे क्रेडिट उडेड की जरूरत नहीं है जो काम होगा वो शहर देखेगा शहर पढ़ेगा शहर देखेगा कि ये काम किस तरह तो मैंने ये प्रोग्राम को समाजी बनाया मैंने इसको सियासी नहीं बनाया तो इसके ऊपर तो मुझे एक शेर याद आ गया मैं शायद दूसरी डेढ़ में शेर मार रहा हूँ कि दरिया को जोन था कि मैं धारे में आ गया दरिया को जोन था कि मैं धारे में आ गया लेकिन मैं बच बचा के किनारे में आ किनारे पे आ गया तो बुलाने वालों की उम्र गुजर गई मगर मैं तुम्हारे एक इशारे पे आ गया हम लोगों को समाज के अंदर जिंदा रहना है समाज के अंदर काम करना है आज शहर की हालत सिर्फ और सिर्फ मैं समझता हूं कि आपसी इक्तलाफ की वजह से एक दूसरे की टांग खींचे जाती इसकी वजह से ये काम रुकाया जाता है बस काम किसी को भी करने दो मैं समझता हूं कि काम करो जो काम करेंगे उसका नाम होगा बिला वजह कोई जाकर किसी के काम के ऊपर खड़े रहेगा तो पब्लिक उसको बोलेगी और बिला वजह यह काम बंद होना चाहिए शहर के लोगों को इसके ऊपर खास तौर पे नजर रखना चाहिए और ऐसे लोगों को शहर के लोगों को सबक सिखाना चाहिए जो दूसरे के एक दूसरे के काम के ऊपर जाके रोड़ा अटकाते और काम नहीं होने देते कहीं करोड़ों रुपए का फंड ऐसा पड़ा हुआ है शहर के अंदर के आपसी इख्तलाफ के अंदर काम नहीं हो रहा है मगर मैं आप लोगों को बोलता हूं कि मेरी ख्वाब था मेरी तामीर थी कि मैं इसको सब्बीर सेठ के खाबों की तामीर को पूरा करूं। मैंने आज बुनकर भवन की एक करोड़ रुपए की आज संघ बुनियाद के लिए आप लोगों को जमा किया मगर मैं आप लोगों को एक बात और बताना चाहता हूं कि जो बुनकर बाजार रेडोटेरियम का काम रुका हुआ है ये काम भी जल्दी से जल्द होगा इसके लिए भी मैं आपको पांच मिनट के उसकी तफसील बताता हूँ मालेगांव शहर के अंदर दो जगह ऐसी थी एक मोतीबाग नाका और दूसरा बड़े की मार्केट बीप मार्केट ये पीओटी के ऊपर ये काम भूलिए कि एक कंपनी ने लिया था मगर आगे की जो खोली थी उसकी वजह से वो काम चालू नहीं हो रहा था मैंने वो खोली वालों का सबका सेटलमेंट कराया बैंड की मैंने जाते दिलचस्पी दिया हमारा तामीर लिए हम ज़्यादा दिलचस्पी लेते हमारा अगर सियासी जहन रहता तो हम लोग आज मालेगांव शहर के अंदर पावर एम पी कंपनी को मैं मालेगांव के अंदर मीटर बदली करने देता बाकी मेरा तामीरी दिमाग है कि लोगों को नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए मैं हमेशा पावर वालों से भी लड़ाई लड़ता हूँ आप लिए <प्रिण> मैंने मेरी ज़्यादा दिलचस्पी लेकर वो पाइप को काम को पाया तकमीन तक पहुंचाया और मैं समझता हूं कि शायद ये पंद्रह दिन के अंदर वो शॉपिंग सेंटर पूरी टूट के वहां पर काम जो शुरू होगा उसके अंदर मरूम इब्राहिम सेठ के टाइम के अंदर हमने एक ठहराव किए थे उनके वालिद के नाम से कबाल पूरे के अंदर एक हाल उस पैसे के अंदर बनेगा दो करोड़ रुपए का वहाँ पर एक हाल बनेगा और उसी पैसे के अंदर बुनकर भवन की भी तमीर उसी पैसे के अंदर हो जाएगी मैं समझता हूँ इसके अलावा वह भी बुनकर बाजार तैयार हो ऐडोरियम बने शहर के अंदर अच्छा कुछ विकास हो सिर्फ यहाँ के लोगों की सोच है कि इसको पुल के उस पार होगा काम इस पार नहीं होगा मगर करेंगे तो सब होगा इसको लिए इसके लिए सियासी इख्तलाफ को सबको सियासी इख्तलाफ बुलाना मैं करोड़ों का काम करता हूँ मेरे वादा कर अल्लाह का करम है मेरे से बहुत खुद रहते हम आज बड़ी सियासत के अंदर सदारत मिली तो शहर के अंदर काम करने के लिए और अल्लाह ने चाहता हम शहर के अंदर एक अच्छा कुछ ना कुछ